मकर संक्रांतीचं औचित्य साधत महाराष्ट्र ग्रामीण बँक शिवाजीनगर शाखेच्या वतीने आर्थिक साक्षरता अभियान व हळदी कुंकू कार्यक्रम वाणी मंगल कार्यालय येथे हजारो महिलांच्या उपस्थितीत आणि विविध क्षेत्रातील मोठ्या उत्साहात पार पडलाय मकर संक्रांतीचं औचित्य साधत महाराष्ट्र ग्रामीण बँक शिवाजीनगर शाखेच्या वतीने दरवर्षीप्रमाणे यावर्षी आर्थिक साक्षरता अभियान व हळदी कुंकू कार्यक्रमाचं वाणी मंगल कार्यालय येथे आयोजन करण्यात आलं होतं विविध क्षेत्रातील मान्यवरांसह प्रमुख पाहुणे म्हणून हजेरी लावत महिलांच्या मोठ्या संख्येने कार्यक्रमाला रंगत आणली कार्यक्रमाला उपजिल्हाधिकारी संगीता राठोड वेदांतनगर पोलीस ठाण्याच्या वरिष्ठ पोलीस निरीक्षक प्रवीणा यादव वैद्यकीय सर्जन डॉक्टर उज्ज्वला दहीफळे माजी नगरसेविका अर्चना निळकंठ यांची प्रमुख पाहुणे म्हणून उपस्थिती होती कार्यक्रमाचं नियोजन महाराष्ट्र ग्रामीण बँकेच्या शिवाजीनगर शाखेच्या शाखा व्यवस्थापक कोमल जयस्वाल यांच्या संकल्पनेतून करण्यात आलं होतं महिलांच्या मोठ्या प्रमाणातील सहभागामुळे का कार्यक्रम उत्साहात पडला यासाठी महाराष्ट्र ग्रामीण बँकेतील सहाय्यक व्यवस्थापक दीपिका नारनवरे पाटील ग्राहक सेवा सहाय्यक भाग्यश्री पहिलवान ग्राहक सेवा सहाय्यक सागर धरमकर आदींच्या प्रयत्नातून कार्यक्रम संपन्न झाला तर प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजनेअंतर्गत बळीराम वाघमारे यांनी अवघ्या वीस रुपयात विमा काढला होता मात्र त्यांचा अपघाती मृत्यू झाला त्यांच्या पश्चात त्यांच्या पत्नी संजीवनी वाघमारे यांना महाराष्ट्र ग्रामीण बँकेने दोन लाखांची क्लेम सेटलमेंट अमाऊंट कार्यक्रमात वितरित केली त्यासह हो गोविंद घाटोळकर यांनीही हयात असताना प्रधानमंत्री सुरक्षा विमा योजनेत विमा काढला होता मात्र त्यांचा देखील अपघाती मृत्यू झाल्याने त्यांच्या पत्नी सुनीता घाटुळकर यांना महाराष्ट्र ग्रामीण बँकेच्या शाखा व्यवस्थापक व कोमल जयस्वाल यांनी दोन लाख रुपयांची क्लेम सेटलमेंट अमाऊंट रोख रक्कम अदा करण्यात आली यावेळी उपजिल्हाधिकारी संगीता राठोड पोलीस निरीक्षक प्रवीणा यादव डॉक्टर उज्ज्वला दहिफळे आणि माजी नगरसेविका अर्चना निळकंठ यांनी महिलांना मार्गदर्शन केलं तर महाराष्ट्र ग्रामीण बँकेच्या शिवाजीनगर शाखेच्या शाखा व्यवस्थापक कोमल जयस्वाल यांनी बँकेच्या वाटचालीबाबत आणि विविध योजनांबाबत सविस्तर माहिती देत अध्यक्षीय समारोप केला 頑張れ मोठा आजचा विषय आहे आर्थिक साक्षरता अभियान ज्या की साक्षर आर्थिकतेविषयी आर्थिक नियोजनामध्ये म्हणजे देशाच्या आर्थिक नियोजनामध्ये देशा नियोजना सर्वात मोठा वाटा हा कुणाचा असेल तर महिलाचा त्या महिला आहेत आपल्या अर्थमंत्री डॉक्टर निर्मला सीतारामन आज मला सांगा आपल्याला घराचं नियोजन करताना किती विचारपूर्वक करावं लागतं पण तेच त्यांना पूर्ण देशाचा विचार करून नियोजनात नियोजन करायचं आहे आणि हे भाग्य प्रधानमंत्री मोदीजींनी आज दोन व्यक्तींना दिलेलं आहे की राष्ट्रपती आपल्या द्रौपदी मुर्म आणि महिला स अर्थमंत्री डॉक्टर सीतारामन यांना दिलेलं आहे आणि मला हे सार्थ अभिमान आहे की आज सरकार आपल्या महिलांसाठी बचत गटांच्या माध्यमातून ह्या तुम्हाला साक्षर आणि मला सांगा साक्षर आपण नाही आहोत का प्रत्येक महिला ही साक्षर आहे शिकलेली आहे फक्त नुसतं शिकून उपयोग नाही तर आपण बाहेर जरी गेलो नसलो तरी तुम्हाला आर्थिक सक्षम करणं हा मोदीजींचा प्रधानमंत्र्यांचा उद्देश आहे का बरं की महिलांनाच बर महिला का बरं साक्षर केलं पाहिजे महिलांनाच आर्थिक नियोजनामध्ये का घेतलं पाहिजे किंवा आर्थिक साक्षर का केलं पाहिजे कारण महिला ही घराची जबाबदारी सांभाळून देशाची जबाबदारी सांभाळू शकते हे मोठं उद्दिष्ट त्यांच्यासमोर आहे आणि त्यांना ही खात्री आहे आपल्या महिलांबद्दलची त्यामुळे त्यांनी हा मोठा उद्देश जाणून महिला बचत गटांना सर्वात जास्त असं अनुदान त्यांनी जाहीर केलेलं आहे आणि याचा लाभ मला वाटतं आपण सगळ्या महिला इथं घेत आहोत आर्थिक रूपचे साक्षर आहे या नाही ये हमें समझना है पैसे तो हम सभी कमाते हैं और सभी बचाते हैं लेकिन बचाए हुए पैसे को इन्वेस्ट करके हम कैसे ग्रो कर सकते हैं पाँच सौ रुपये को छः सौ रुपये कैसे बनाना है ये हमें समझना है इसके लिए बैंकों में विविध प्रकार के स्कीम्स उपलब्ध है जैसे फिक्स डिपॉजिट रिकरिंग डिपॉजिट म्यूचुअल फंड

हो रहा है। आप कभी भी दूसरे बैंकों में जब जाएंगे तो 90 परसेंट बैंक आपको सिंपल इंटरेस्ट से रेट ऑफ इंटरेस्ट का मेजोरिटी वैल्यू देते हैं लेकिन हमारे बैंक में हम डिपॉजिट पे रेट ऑफ इंटरेस्ट कैलकुलेट करते हैं आप कभी भी हम देखते हैं बैंक के लोन के द्वारा महिलाएं सशक्त कैसे हो सकती हैं सीढ़ियाँ उन्हें मुबारक हो जिन्हें छत तक जाना है अपनी मंजिल तो आसमान है रास्ता हमें खुद बनाना है अब सफलता मिले ना मिले ये मुकद्दर की बात है पर हम कोशिश भी ना करें ये तो गलत बात है कितने लोग कोशिश करेंगे हम देखते हैं अब मैं आपको बताने जा रही हूँ सी एम स्कीम के बारे में चीफ मिनिस्टर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम जितने भी लेडीज़ ध्यान से सुनिए ये आपके लिए है स्कीम जितने भी लेडीज स्टार्टअप शुरू करना चाहते हैं बिजनेस का एक यूनिक आइडिया लेके आते हैं उनको गवर्नमेंट की तरफ से इस स्कीम में 25 परसेंट तक का सब्सिडी मिलता है और गवर्नमेंट की तरफ से ट्रेनिंग भी दी जाती है और इसमें जो अमाउंट है लोग करके मिलता है चाहे वो सर्विस सेक्टर हो या मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर हो तो आप सभी से भी मैं रिक्वेस्ट करूँगी जो भी बिजनेस करना चाहते हैं या ऑलरेडी कर रहे हैं वो ये स्टार्टअप स्कीम के बारे में जरूर सोचे और फाइनेंशियल सिक्योरिटी का अवेयरनेस होना भी उतना ही इम्पोर्टेंट है एल का बीमा लेने में क्या फर्ज है यह तो आपके और आपके परिवार के प्रति आपका फर्ज है मोबाइल भले ही सस्ता और नेक चले धीमा मगर परिवार की सुरक्षा के लिए जरूरी है जीवन बीमा बैंकों के माध्यम से चलाए जाने वाले सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स या बीमा स्कीम्स क्या है ये अब हम समझते हैं इन स्कीम से हम एकदम कम पैसों में अपनी फैमिली को कैसे सिक्योर कर सकते हैं आइए हम देखते हैं पहला है प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना पीएमएसबीवाई जिसका प्रीमियम सिर्फ बीस रुपये साल का है जिसमें आपको दो लाख रुपए का एक्सीडेंटल इंश्योरेंस कवर है आप में से कितने लोगों ने निकाला है ये बताइए हाथ ऊपर कीजिए क्या आप करेंगे इसके बाद आवाज नहीं मुझे इसमें आप एनरोलमेंट करिए इसका अमाउंट और प्रीमियम दोनों ही कम है इसके बाद आता है प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना इसमें नेशनल डेथ उसका प्रीमियम अमाउंट है 436 साल का एक का एक बार अगर आप दोनों ही कैलकुलेट करें तो मंथली अगर अमाउंट कैलकुलेट करें तो फिर चालीस का आता है क्या हम इतना भी नहीं दे सकते अटल पेंशन योजना बहुत लोगों को झिझक होती है इसमें एनरोलमेंट करने के लिए जब हम सामने से ऑफर करते हैं कस्टमर्स को पेंशन योजना गवर्नमेंट का तो लोग सोचते हैं मैडम आता नहीं ही अभी नंतर करूँ नंतर करूँ अभी वो स्कीम्स का बेनिफिट क्या है

इम्पॉर्टेंट है एल का बीमा लेने में क्या फर्ज है यह तो आपके और आपके परिवार के प्रति तो आपका फर्ज है मोबाइल भले ही हो सस्ता और नेट चले धीमा मगर परिवार की सुरक्षा के लिए जरूरी है जीवन बीमा बैंकों के माध्यम से चलाए जाने वाले सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स या बीमा स्कीम्स क्या है ये अब हम समझते हैं इन स्कीम से हम एकदम कम पैसों में अपनी फैमिली को कैसे सिक्योर कर सकते हैं आइए हम देखते हैं पहला है प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना पी एम एस बी वाई जिसका प्रीमियम सिर्फ बीस रुपए साल का है जिसमें आपको दो लाख रुपए का एक्सीडेंटल इंश्योरेंस कवर है आप में से कितने लोगों ने निकाला है ये बताइए। हाथ ऊपर कीजिए साल का एक बार अगर आप दोनों का ही कैलकुलेट करें तो मंथली अगर, अगर अमाउंट कैलकुलेट करें तो फिर चालीस रुपये महीने का आता है क्या हम इतना भी नहीं दे सकते अटल पेंशन योजना बहुत लोगों को झिझक होती है इसमें एनरोलमेंट करने के लिए जब हम हम सामने से ऑफर करते हैं कस्टमर्स को पेंशन योजना गवर्नमेंट का तो लोग सोचते हैं मैडम आता है हमें नंतर करूँ नंतर करूँ अभी वो स्कीम्स का बेनिफिट क्या है आपको समझ में नहीं आ रहा है इसका मतलब अभी आप समझिए अटल पेंशन योजना क्या है आपको एक हज़ार से पाँच हज़ार तक का इसमें पेंशन मिलता है आपके एज के सिक्सटी ईयर्स कंप्लीट होने तक आपको ये प्रीमियम अमाउंट भरना है और उसके बाद आपको पाँच हज़ार रुपये का मंथली पेंशन मिलेगा और इन केस अगर आपका डेथ होता है तो आपके नॉमिनी उस स्कीम को कंटिन्यू कर सकते हैं